वालेकुम। सारे दोस्तों को बहुत बहुत ईद मुबारक गुजरी हुई। तो ये देखें, आज हम जो है ना अपना लव बर्ड्स का बजीज़ का एग्जीबिशन का कौन सा विटामिन की कमी ब्रीडिंग से पहले जो है ना प्रोग्रेस से पहले इनको ये डाइट हम देने लगे हैं। ये अब हम इनको सबको जो है ना इनके साथ फ्रेश करेंगे कि ये जो है ना ब्रीक हो जाए और बर्ड जो है ना इजीली इनको खा सकें। ठीक है, ये सब दोस्तों देखें और इंशाल्लाह इनका ब्रीडिंग प्रोग्रेस भी आपको दिखाया जाए।